फिलहाल ये जगह काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, सामने कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है यार। अपनी गाड़ी मैंने देखो कितनी मस्त तरीके से मोड़ ली यहाँ पर भी। लेट्स गो गाइस, ये रेस मुझे नहीं लगता मेरे से कोई जीतने वाला है। फर्स्ट पोजीशन ये जो चल रही है ना, एक सेकंड रुक जाओ गाइस, एक काम करते हैं यहाँ पर ना, अपना फर्स्ट आने को हम लोग कंफर्म ही कर लेते हैं। यहाँ पर जो भी भाई साहब जी गाड़ी वाड़ी लेकर आ रहे हैं ना, अभी इनकी बैंड बजानी पड़ेगी। अपनी गन्स वंस मैं बाहर निकाल लेता हूँ तुम्हारी ऐसी तैसी, तुम चीटिंग करोगे उससे पहले मैं ही तुमसे चीटिंग कर लेता हूँ। ओह भाई साहब गाड़ी ठोक के हमसे आगे जाकर निकले यहाँ से, पर मर ही नहीं रहा भाई। बुलेट प्रूफ क्लास है क्या? ओ हट, ओ तेरी भाई, इस बंदे ने, बैठो भाई जल्दी गाड़ी में बैठो। इस बंदे ने आके गाड़ी ठोक दी और मजे मजे में भाई साहब 2-3 लोग हमसे आगे निकल गए। जल्दी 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 बैठ भाई गाड़ी में।